हेलो प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है किड्स लर्निंग में। आज हम पढ़ेंगे एक नई कविता, बया हमारी चिड़िया रानी। बया बेटा एक चिड़िया होती है, उसके लिए एक कविता लिखी गई है। आपको इसे पढ़कर बहुत मजा आएगा। चलो पढ़ते हैं। बया हमारी चिड़िया रानी। देखो ये चिड़िया है, इसने देखो अपना घोंसला कितना प्यारा बना रखा है ना, लटकता हुआ घोंसला। चलो पढ़ेंगे, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। बया हमारी चिड़िया रानी, बया हमारी चिड़िया रानी। देखो चिड़िया रानी है बया। तिनके लाकर महल बनाती, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती, ऊंची डाली पर लटकाती, ऊंची डाली पर लटकाती है। खेतों से फिर दाना लाती, खेतों से क्या लाती है? दाना लाती। नदियों से भर लाती पानी, और नदियों से क्या लाती है? पानी भर लाती है। तो इसकी कहते हैं बया रानी के बारे में बता रहे हैं कि जो बया है, चिड़िया रानी है, वो तिनके लाकर तो महल बनाती है। महल मतलब अपना घर बनाती है। ऊंची डाली पर लटकाती है, उसे ऊंची डाली पर लटकाती है कि जो जानवर है उसके घोंसले में उसके बच्चों को, अंडों को ना खा जाए। खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। खेतों से वो दाना लाती है और नदियों से पानी लाती है। तो ये और क्या कह रहे हैं, क्या कहते हैं इसके बारे में? तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे। ये कहते हैं जो अब आप चिड़िया है वो बहुत ऊंची पेड़ पर अपना घर बनाती है, तो उसको कहते हैं तुझे दूर ना जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे और हौज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी। कहते हैं इस बार हम चिड़िया रानी आपको दूर नहीं जाने देंगे, और अपने घर के आंगन में ही हम दाने रख देंगे। क्या रख देंगे? दाने रख देंगे। और मीठा मीठा ठंडा पानी, और हौज में क्या कर देंगे? इसमें ठंडा पानी भर देंगे, जिससे आप आराम से पी पाओगे, खाना खाओगे। फिर अंडे सेएगी तू, और जो अंडे होते हैं उसे चिड़िया रानी आप सेओगे, सेओगे मतलब उसके ऊपर बैठ जाओगे। निकलेंगे नन्हे बच्चे तब, फिर उसमें से क्या निकलेंगे? नन्हे बच्चे निकलेंगे। हम आकर बारी बारी से कर लेंगे उनकी निगरानी, और हम उन्हें ध्यान से देखते रहेंगे कि कहीं कोई उन्हें कुछ हो ना जाए। फिर जब उनके पर निकलेंगे मतलब उनके पंख निकलेंगे, उड़ जाएंगे बया बनेंगे, फिर वो उड़ेंगे बया बनकर। हम तब तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। कहते चिड़िया रानी जब तेरे बच्चे बड़े हो जाएंगे और चले जाएंगे तुझसे दूर, तो तू उदास मत होना, हम तेरे पास रहेंगे। हम तब तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। ये कविता किसने लिखी है बेटी? बच्चों ये कहानी लिखी है महादेवी वर्मा ने। चलो हम इसको दोबारा पढ़ेंगे, ठीक है, एक बार से दोबारा पढ़ेंगे। बया हमारी चिड़िया रानी, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे, और हौज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी। फिर अंडे सेएगी तू, जब निकलेंगे नन्हे बच्चे तब, हम आकर बारी बारी से कर लेंगे उनकी निगरानी। फिर जब उनके पर निकलेंगे, उड़ जाएंगे बया बनेंगे, हम तब तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। चलो बच्चों ये कविता हमने पढ़ी। अब देखो क्या लिखा हुआ है चित्र में, आपको क्या दिखाई दे रहा है? क्या क्या दिखाई दे रहा है? देखो एक चिड़िया है, बया बाहर है और उसका छोटा बच्चा अंदर है। तो वो क्या कर रही है? घोंसला बना रही है। किस पक्षी का घोंसला है? ये किस पक्षी का घोंसला? अभी हमने पढ़ा था किस पक्षी का घोंसला बेटा? ये है बया का। किसका घोंसला है? ये बया का। किसका घोंसला है? ये बया पक्षी का, बया रानी का। किसका घोंसला है? ये बया का। तो आपके अनुसार घोंसले में बैठी भैया क्या सोच रही हूँ? क्या सोच रही हूँ कि मेरी मम्मी कब दाना लाएगी, मैं कब दाना खाऊंगी, है ना। चिड़िया अपने आप घर बनाने के लिए दाने तिनके कहाँ से लाती है? खेतों से लाती है ना। आपने किन किन पक्षियों के घोंसले देखे? आपने किस किस के देखे भाई? आपने बताना किस किस का आपने घोंसला देखा, ठीक है। जैसे हमने बैया का देखा, और किसका देखा? टेलर बर्ड का भी देखा ना, जो अपने पक्षी जो पत्तों से घर, पत्तियों को सिलकर अपना घर बनाती है ना। भैया रानी अपना घर तिनकों से बनाती है। हम अपना घर बनाते हैं, इसमें किन किन वस्तुओं का उपयोग करते हैं सोच कर लिखिए। आप किन किन चीज़ों का प्रयोग करते हो? हम अपने घर में क्या करते हैं? ईंट, सीमेंट, रेत, मिट्टी, लकड़ी, जो है ना, हम इन वस्तुओं का प्रयोग करते हैं। इनके अलावा भी हम बहुत सारी वस्तुओं का प्रयोग करते हैं, तो वो आपने सोच कर लिखना है, ठीक है बच्चों। फिर है भैया के काम आपके काम। अच्छा अब आपको बताना भैया क्या काम करते हैं और आप क्या काम करते हैं। भैया क्या काम करते हैं? दाना लाती है, पानी लाती है, पानी लाती है, दया पानी लाना, भैया पानी लाती है, पानी लाना, घर बनाना, अपना घोंसला बनाती है, घोंसला बनाना,
घोंसला बनाने के लिए क्या करती है वो? तिनके लाना। क्या लाती है वो? तिनका लाती है। तिनका लाना। आप क्या करते हो? स्कूल के लिए तैयार होते फिर खाना खाना। खाना खाते हो आप, खाना खाना। याद करना, याद करते हो आप। और लिखते भी हो, लिखना। ये भी आपके काम है। ये काम करते हो, खेलते हो, खेलना भी आपका काम है ना, जो आपके काम है। अब नीचे दिए गए शब्दों को उल्टा लिखकर नए शब्दों का आनंद लीजिए। चलो बनाते, बड़ा मजा आएगा जी। ठीक है, जैसे नदी तो हमने दीन लिख दिया, खीरा का क्या कर देंगे? राखी। उल्टा कर देना, पीछे वाला आगे। बस तो सै को आगे लिखेंगे, सै बै सब। नीरा तो रानी। दबा का बाद। रीना का नारी। हो गया ना? कितना मजा आया करने में। अच्छा, अब आपको विलोम शब्द बनाने, विलोम शब्द वाले शब्द ढूंढने। दूर, दूर का क्या होगा? निकट। ऊंची, नीची। रोना, हंसना। ठंडा, गरम। नीचे दिए गए शब्दों में तुक मिलने वाले शब्दों को ढूंढ कर लिखिए। रानी, पानी। रानी के साथ क्या मिला? पानी। रानी के साथ क्या लगाया आपने? पानी। रानी, पानी। फिर ऐसे क्या होगा? तिनके, जिनके। यहाँ पे आप क्या लिखोगे? तिनके, जिनके। तिनके, जिनके। फिर लाती, बनाती। लाती, बनाती। कहेंगे, कहेंगे, रहेंगे। जब, तब। ठीक है प्यारे बच्चों, ऐसे सारे हम बना लेंगे। आकर, लाकर। फिर अब ये है, ये कविता पढ़कर आपने करना है, ये आपको करना है। तिनके लाकर महल बनाती, है ना, तुझको दूर ना जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे, हौज में भर देंगे मीठा पानी, है ना। ये ऐसे अपने कविता पूरी करनी है। अब एक वचन से बहुवचन। तिनका का तिनके, दाना का दाने, अंडा का अंडे, बच्चा का बच्चे। ठीक है प्यारे बच्चों, ऐसे आपने करना है। आ का डंडा हटा के ए की मात्रा लगानी है आपने। अब ये खेल खेल में कविता में आए शब्दों को खोजकर उन पर घेरा लगाना। आपने क्या लगाना है? घेरा लगाना है। तो कविता में आए शब्दों को, तो क्या हुआ? डाली। क्या होगी? डाली। और क्या है? ऊंची। ऊंची डाली पर बनाती है ना। और क्या करती है? ठंडा पानी से उसका घर भर देंगे, है ना। हौज, तिनका, चिड़िया, और अंडा, रानी। और ढूंढो ढूंढो, शाबाश शाबाश। और ढूंढो ढूंढो ढूंढो, मिल रहे हैं। और देखो देखो क्या बने? दाना, डाली, ऊंची, रानी, अंडा, और ठंडा, हौज, तिनका, चिड़िया। और देखो कुछ बन रहा है। चलो ऐसे आप और ढूंढना अगर आपको मिलते हो तो। पाठ में बया रानी नदियों से पानी लाती है। भाई नदियों के अतिरिक्त कहाँ कहाँ से पानी लाती होगी? रिक्त स्थानों में लिखे बताओ, कहाँ कहाँ से पानी मिलता है? जल्दी बताओ, कहाँ कहाँ पानी मिलता है? यस, चलो भरते हैं। पानी कहाँ मिलता है? नदी में मिलता है, तालाब में मिलता है, झील में मिलता है, और कहाँ मिलता है? समुद्र में मिलता है पानी। और कहाँ मिलता है? और कहाँ मिलता है? तालाब, झील, समुद्र। बारिश का पानी मिलता है, वर्षा का जल मिलता है, और नल में पानी मिलता है। और कहाँ मिलेगा उसे? गड्ढे में पानी मिल जाता है ना। गड्ढों में भी तो पानी मिल सकता है उसको, है ना। गड्ढों में, गड्ढों में। अपनी मनपसंद चिड़िया का चित्र बनाकर उसे रंग भरी। चलो चिड़िया बनाते, सुंदर सी, सुंदर सी चिड़िया बनाएंगे। ये बनाई हमने सुंदर सी चिड़िया, है ना। कितनी प्यारी चिड़िया बनाई हमने। आप कोई सी भी सुंदर सी चिड़िया यहाँ पे बना सकते हो, है ना। ये बन गई हमारी सुंदर सी चिड़िया। आप भी ऐसी सुंदर सी चिड़िया बनाने की कोशिश कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो। देखो कोशिश करोगे तो बच्चों जरूर कुछ ना कुछ बनेगा। केतकी बया के लिए घर बना रही है। क्रम में बताइए कि क्या पहले उसे करना चाहिए, क्या बाद में। चलो पहले पढ़ते उसने क्या क्या करा है। केतकी ने बया के लिए बनाए घर पर रंग लीपा।
रंग लिपा तो पहले भाई, पहले घर बनेगा फिर रंग लगेगा। नन्ही चिड़िया केतकी के बनाए घर में चलेगी। अभी तो केतकी ने घर ही नहीं बनाया तो उसके घर में भी चलेगी, अभी नहीं, ये काम तो बाद में होगा। केतकी ने चिड़िया को घर को अपने दादाजी की मदद से पेड़ की टहनी पर टांग दिया, ये काम भी बाद में होगा। केतकी ने सोचा कि उसे बया के लिए घर बनाना चाहिए, ये पहला होगा, सबसे पहले ये आएगा। केतकी ने सोचा कि बया के लिए उसे घर बनाना है। केतकी ने माँ से गत्ते, कील और कुछ कतरने और कैंची मांगी। तो क्या केतकी ने माँ से क्या ली? गत्ते, कील, कुछ कतरने और कैंची मांगी। केतकी ने माँ की मदद से सुंदर सा घर बनाया। तो सबसे पहले क्या आएगा? पहले आएगा केतकी ने सोचा कि उसे बया के लिए घर बनाना चाहिए। फिर केतकी ने माँ से गत्ते, कील और कुछ कतरने और कुछ कैंची मांगी, तो दूसरे नंबर पर ये आ जाएगा। केतकी ने माँ की मदद से सुंदर सा घर बनाया, घर बना लिया, घर बन गया। फिर केतकी ने बया के लिए बनाया घर पर रंग लगाया, तो रंग लीपा। फिर नन्ही चिड़िया केतकी घर बनाया, घर में इसके पहले क्या आएगा? उसने उसे पेड़ पर टांग दिया, पाँचवें नंबर पे आएगा। फिर आएगा उसके बाद नन्ही चिड़िया केतकी घर पे चलेगी। पहले नंबर पे क्या है? जब केतकी ने सोचा कि उसे बया के लिए घर बनाना चाहिए। फिर केतकी ने क्या करा? मम्मी से हेल्प ली, माँ से गत्ते, कील और कुछ कतरे और कैंची मांगी। फिर केतकी ने माँ की मदद से सुंदर सा घर बनाया, बना लिया। फिर केतकी ने बया के लिए बनाया घर पर रंग लीपा। और नन्ही केतकी ने चिड़िया के घर को अपने दादी की मदद से पेड़ की टहनी पर टांग दिया। नन्ही चिड़िया केतकी के बनाए घर में चली गई। अब आपको देखो भूल भुलैया, यहाँ पे भूल भुलैया है। देखो यहाँ पर ना ऐसे ऐसे खेल आते हैं खेलने के लिए जो आपको बहुत अच्छे लगेंगे, जो आपको लिए बहुत ही ज़्यादा मनोरंजक होंगे। चलो देखते हैं क्या है। चित्र में दी गई पक्षियों की भूल भुलैया में घर ढूंढने में चिड़िया के बच्चों की सहायता कीजिए। ये चिड़िया के बच्चे हैं और ये चिड़िया का घर है, तो यहाँ तक आपको चिड़िया के बच्चों को पहुँचाना है। तो शुरू करते हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ गए, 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 और ये हम चिड़िया के बच्चे तक पहुँच गए, है ना। आप भी इसको कर सकते हो। अभी अगला है बेटा, इसमें नीचे दिए गए चित्र को देखकर बताइए कि भैया और इस बच्चे के बीच क्या बात चल रही है। बताओ जल्दी से, क्या बात कर रही होगी चिड़िया और बच्ची? जल्दी बताओ। वो कहेगी बच्ची, अरे भैया रानी तुम क्या कर रही हो? भैया बोलेगी, अरे बिटिया मैं यहाँ पर गाना गा रही हूँ, तुम भी मेरे साथ गाना गाओ। चलो अब हम क्या बनाएंगे? पुराने समाचार पत्र से, कैलेंडर से, कैंची गोंद से, पुराने बटर से, स्केच पेन से, रंगीन कागज से, गोल आकार की चूड़ी से हम क्या बना रहे हैं? हम बना रहे हैं एक चिड़िया। चलो बनाते हैं। आधी चिड़िया, आधा ले लिया गोला, फिर ऐसे से घुमाया इसको, फिर ऐसे करके उसके पंख बना दे और बन गई हमारी चिड़िया। देखो कितनी प्यारी चिड़िया लग रही है ना। इसको घुमा दिया बेटा, गोल कर दिया। देखो यहाँ पे गोल करके इसे बीच में छेद करा, इधर से उधर डाल दी, कितनी सुंदर चिड़िया बन रही है। कितनी प्यारी एक्टिविटी है ना, मुझे तो बहुत सुंदर लग रही है। अच्छा चलो अब हम पढ़ेंगे कहानी। बूझो तो जाने, पहेलियाँ हैं, ये पहेलियाँ पूछेंगे हम आपसे, ठीक है। हरे वस्त्र और लाल चोंच है, रटना जिसका काम है, कुतर कुतर कर फल खाता, लेता हरी का नाम है। बताओ कौन है? तोता। हरे रंग का तोता होता है, उसकी चोंच कैसी होती है? लाल। कंठ सुरीला रंग से काली, सबके मन को भाती, बैठ पेड़ की डाल पर जो सबको गीत सुनाती। कौन है? कोयल। काली है कोयल, है ना, मीठा मीठा बोलती है कोयल काली है। बड़े सवेरे घर की छत पर मिलता गाँव गाँव, काले रंग का पक्षी होता करता काँव काँव। कौन? कौआ। कौआ। देखो कितना अच्छा है ना। अगर आप इसे पढ़ोगे तो आप दूसरे बच्चों से भी पहेलियाँ सुन सकते हो। धन्यवाद प्यारे बच्चों, इसको आप लाइक करो और सब्सक्राइब करो। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।